अस्सलाम वालेकुम ऑल फ्रेंड, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है। लो जी, ये हमारी आज मुर्गी मिल नहीं रही थी। सुबह की हमने इसको छोड़ा हुआ था तो ये हमें मिल ही नहीं रही थी। तो अभी हम इधर आए हैं तो हमने देखा ये रिश्के में बैठ के तो अंडे की तैयारी कर रही है। ठीक है, ये मेरी बड़ी अच्छी पाकिस्तानी वेट क्रॉस है, पट्टी है और मेरे घर की ब्रीड है। तो ये बड़ी अच्छी पट्टी है। तो इसको हम सुबह का ढूंढ ढूंढ के थक गए हैं तो ये हमें मिल नहीं रही थी। तो अभी हम अचानक इधर आए हैं दूसरी मुर्गियों को इधर करने के लिए। तो ये इसके अंदर ना रेस्ट कर रही है, अंडे की तैयारी कर रही है। चलो, अल्लाह पाक आसानियाँ पैदा करे, इसके लिए भी हमारे लिए